कुछ पक्षी दिन में हजारों किलोमीटर तक की यात्रा कर सकते हैं और इसे बर्ड माइग्रेशन कहा जाता है। 2. चीन के तिब्बती पठार पर बसी एक प्रजाति का बार-टेल मुर्गा हर साल लगभग 15,000 फीट की ऊंचाई पर घर बनाता है। 3. शुरुआती जीवाशास्त्रीय अनुसंधान में पता चला है कि कुछ पक्षी अपनी सोचने और समझने की क्षमता में कुशल हो सकते हैं। 4. एक प्रकार के पक्षी हैं जैसे कि काका पारोट जो वास्तविक वाक्यांशों को सीधे उच्चारित कर सकते हैं। 5. रॉयल पेंगुइन्स कुछ दिनों तक पारिवारिक साथी को गोदी में रखकर बर्फीले इलाकों पर जाते हैं और उसके बाद फिर वापस आते हैं।